उठा लेते हैं इसको। अच्छा, हम इस पॉइंट पे थे कि जो होस्टेड फैमिली है, ये जो दीवार है ना, ये एक होस्टेड फैमिली है, ठीक है। ये इसकी जो होस्ट है वो प्लान है। दीवार का जो जो वॉल है ना, उसका जो होस्ट है वो प्लान है, ना कि हमारा एलिवेशन है। ठीक है, अगर हमने दीवार लगानी है तो फिर हम किस पे लगाएंगे? प्लान के अंदर लगाएंगे। प्लान कहाँ से सेलेक्ट होगा? जी हाँ। प्लान देखें, ये हमारे पास ये एक प्रोजेक्ट ब्राउजर है, ठीक है। इस प्रोजेक्ट ब्राउजर के अंदर हम ये लिखा है फ्लोर प्लान, ये लिखा है सीलिंग प्लान, ये लिखा है एलिवेशन। ठीक है, अगर फर्ज करें हमें प्लान टू पे जाना है तो हम जस्ट इसको डबल क्लिक करेंगे, यहाँ पे प्लान टू खुल गया। प्लान, अच्छा प्लान टू नई शीट्स मतलब? नई शीट्स कह लें इसको, आप शीट नहीं कह सकते। या फ्लोर करें? नहीं, इसको आप व्यू बोलें। अच्छा ठीक, ओके। रिवर्ड की जबान में इसको आप व्यूज बोलें। ठीक है, ठीक है। कल। अब ये सीलिंग व्यू है, प्लान व्यू जो है ये। अच्छा, उसमें कल भी मैंने एक शॉर्टकट आपको बताई थी, जो चीज़ हमें चाहिए वो उस पे क्लिक करेंगे और बाकी यहाँ पे जो ही हम क्लिक करेंगे तो बाकी चीज़ें खत्म हो जाए। ठीक है। तो यहाँ पे मैं प्लान में आके जो है ना वो दीवार लगाता हूँ, और इसका मैं लेवल रख लेता हूँ जी, लेवल टू तक। ये लेवल टू तक लग गई है, ठीक है। ये लेवल टू मतलब कि जो हाइट इसकी? ये जो हाइट इसकी, ये हम कैसे देख सकते हैं? ये हम एलिवेशन में जाएंगे इसके, ये अभी हम प्लान है, ठीक है, ओके। इसके एलिवेशन में जाएंगे, यहाँ पे खड़े होंगे हम। जी। ठीक है। तो अगर यहाँ पे ईस्ट लगाएंगे तो यहाँ पे खड़े होंगे, अगर आप वेस्ट लगाएंगे तो बस। यहाँ पे खड़े होंगे। ठीक है। हम चाह रहे हैं हम यहाँ पे खड़े हों, तो हम साउथ लगाएंगे। ठीक है। अब ये देखें कहाँ तक लग गई है वो दीवार, लेवल टू तक। अच्छा, यहां से पकड़ के मैं यूं ही दीवार को पकड़ता हूं तो ये दो एरो दे रहा है। आप नीचे से भी ऊपर कर सकते हैं और ऊपर से भी नीचे कर सकते हैं, जितना आपको लेवल मैनुअली चाहिए। वरना आप अगर आपको जो पैरामेट्रिक चाहिए तो आप यहां से जितनी आपको वैल्यू चाहिए वो आप एंटर कर सकते हैं। ठीक है। 15 मीटर्स की, आप 15 फुट की आपने की? जी हाँ, जितनी आपको रिक्वायर्ड है वो आप कर सकते हैं। ठीक है। अब मैं असल में समझा क्या रहा था आपको कि यार ये जो लेवल्स है ना, ये थोड़ा सा इसके बारे में बता रहा था, क्योंकि कल ये हमारे थोड़े से रह गए थे। मैं जो ही लेवल पे क्लिक करता हूं तो देखें कुछ चीजें जो है ना वो एक्टिव हो गई हैं इसकी। यहाँ पे जो है ना वो इंस्टेंस पैरामीटर कुछ चेंज हो रहे हैं। वो कह रहा है कि इसका जो एलिवेशन है अभी 4,000 है। आप यहाँ से भी एलिवेशन चेंज कर सकते हैं। मैं इसका 5,000 करके देखता हूँ क्या होता है। वो 5,000 हो गया। आप यहाँ से भी कर सकते हैं, 6,000। ठीक है। आप यहाँ से भी कर सकते हैं। तीन ऑप्शन है आपके पास इसको, लेवल्स को ऊपर नीचे करने के। ठीक है। अच्छा, ये चीज तो हो गई। अब मैं चाह रहा हूं कि यार ये मैंने लेवल्स लगाए हैं, मैं चाह रहा हूं ये 7,000 के ना ऐसे लगते जाएं। तो उसको हम बोलेंगे ऑफसेट। क्या बोलेंगे? ऑफसेट। वो कैसे लगेगा? इस पे क्लिक करता हूं, क्रिएट सिमिलर करता हूं, और यहां पे करने के बाद ये क्या लिखा है? ऑफसेट। ऑफसेट। ऑफसेट लिखा है तो मैं क्या करता हूँ, इसको पकड़ता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ यार मुझे ना 3-3 हजार के और चाहिए। जो ही मैंने पकड़ा, आप जहां पे मर्जी होंगे, वो कहाँ से उसको ले रहा है? 1 से। अगर आप यहाँ पे ले रहा है तो वो 3,000 पे लगाएगा नीचे से। ये क्या है? चलो। अच्छा, ये देखें जी, इस पे क्लिक किया और क्रिएट सिमिलर पे क्लिक किया, और ये एक हमारे पास ऑप्शन है और पिक लाइन, कि जब आपने कोई ऑफसेट देना है तो उसको पिक लाइन के थ्रू करें। पिक लाइन से मुराद ये है कि जहां से आपने देना है इसको। ठीक है। अब मैं इसको भी ऑन कर लेता हूँ, कोई बता सकता है इसका क्या मकसद है? क्रिएट प्लान व्यू। हाँ जी, ऑनलाइन ऑडियंस। जी सर, ये क्रिएट प्लान व्यू वो जो कल जिस तरह से आपने बताया था। हाँ, वो क्या बताया था वो हेलो। मुझे बताया।
जी, जैसे ही सर ये करेंगे तो इसका एक अपना प्लान व्यू सर हमारा ऐड हो जाएगा। जी वेरी गुड, वेरी गुड। उसका जो कलर होगा वो सेम ब्लू एंड वाइट हो जाएगा। जी बिल्कुल सही। बिल्कुल सर, वैसे अगर प्लान नहीं होगा तो ब्लैक आएगा। हाँ, अगर फर्ज करें वो ब्लैक आता है तो प्लान लाना हो तो क्या करेंगे? हाँ जी सर सर। फिर व्यू में जाके व्यू व्यू प्लान में जाकर आपने बताया हाँ, था वहां से बहुत अच्छी। ऐड करेंगे। जी ठीक है, मैं इसको सादा सा लगाता हूँ। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और मैं ऑफसेट दे देता हूँ 3000 का। तो यहाँ पे मैंने जो ही क्लिक किया, नीचे क्लिक करूंगा तो वो एक अलामती निशान दे रहा है, देखिए नीचे, कि भाई यहाँ पे आ रहा है, लगा दो। अगर मैं ऊपर करता हूँ, कहता है अलामती निशान दे रहा है, कह रहा है हाँ आर यू श्योर, इधर ही लगाना। हाँ इधर ही लगाना। मैं कहा हाँ लगा दो। अच्छा, और हाँ लगा दो, और लगाई जाओ। लेकिन आपने एहतियात क्या करनी है कि आपने ये देखना है कि ये नीचे ना लग जाए, वरना डुप्लीकेट हो जाएगा। थोड़ा सा इसको ऊपर रख के, यानी इस लाइन के ऊपर रखेंगे तो ऊपर आएगा, इस लाइन के नीचे रखेंगे तो निशान नीचे। नीचे आएगा। ठीक है, जैसे ये देखें, मैं ऊपर कर रहा हूं तो ऊपर आएगा निशान, नीचे कर रहा हूं तो नीचे। नीचे आएगा। इसी तरह आपने यहां पे क्लिक करते जाना है, जितने आपको लेवल चाहिए सेम फासले के ऑटो आपको मिले। सिलेक्ट आपने एक दफा ही किया। ठीक है, इसका ये फायदा है। ठीक है। अच्छा, अब सर जी, जो चीज अभी मैंने आपसे पूछी है, जो मौजम भाई ने बताई है, वो ये है, देखें इनके कलर्स कौन से हैं। अच्छा ब्लैक। ब्लैक। इसका कौन सा है? ब्लू। इसका ब्लू एंड ब्लू वाइट। है। यहाँ पे लेवल कितने हैं? तो दो। क्यों दो हैं? क्योंकि क्योंकि वो दो भी एक्टिव है, एक्टिव नहीं है। बाकी इनएक्टिव एक्टिव। है। इनको एक्टिव करना है तो हमने क्या करना होगा? व्यू में जाना होगा, उसके बाद क्रिएट के अंदर, प्लान व्यू के अंदर जाएंगे, फ्लोर प्लान पे क्लिक करेंगे। वो जो निशान इनएक्टिव। इनएक्टिव है, वो कह रहा है भाई हम इस जेल में फंसे हैं, हमें यहां से निकालो। सही। ठीक है। वो कह रहा है हमारा दम घुट रहा है, वो ब्लैक एंड वाइट है, तो हमें थोड़ा सा जिंदा करो, ग्रीन उसमें ब्लू में लाओ, पानी में लेके आओ। तो क्या होगा भाई, यहाँ पे एक शिफ्ट को प्रेस करेंगे तो सारे सिलेक्ट हो जाएंगे। अगर वन बाय वन लेके जाएंगे तो वो वन बाय वन एक्टिव होगा, और साथ ये खुलता जाएगा, यहाँ पे ऐड होता जाएगा। हम चाह रहे हैं इसको इकट्ठे लेके आए, तो क्या करेंगे? यहाँ पे शिफ्ट दबाएंगे ऊपर वाले से, ऊपर वाले को क्लिक करके शिफ्ट दबा के नीचे वाले को प्रेस करेंगे। ठीक है, इससे क्या होगा, सारी सिलेक्शन हो गई। या अगर आप कंट्रोल ए करते हैं तो यहाँ पे एक्टिव, सॉरी नहीं लगेगा कंट्रोल ए, आपको यहाँ से मैनुअल ही करना है। ओके, इसको करते हैं ओके। जो ही हम ओके करेंगे, यहाँ पे देखिएगा स्क्रीन ने जो है ना, सॉरी व्यूज हैं वो ज्यादा खुल जाएंगे सारे, जो भी हमने एक्टिव किए हैं। ओके करते हैं, ये देखें ये सारे व्यूज हमारे पास खुल गए हैं, और यहाँ पे एक्टिव हो गए हैं सारे। ये मैं आपको पहले मैंने आपको बताया, ये जो है ये फर्जी प्लान है हमारे, फर्जी। फर्जी प्लान है। इसके ऊपर हम ओरिजिनल बिठाएंगे। क्या बिठाएंगे? आर्किटेक्चर के प्लान बिठाएंगे। उससे क्या होगा, उस आर्किटेक्चर के प्लान के रेफरेंस से हमें पता चलेगा ना भाई ये कमरा कौन सा है, यहाँ पे हमने एसी कितने टन का लगाना है, उसका कितनी रोशनी, कितने फ्लक्स का जो लाइट लगेगा, कितनी यहाँ पे हवा चाहिए, उसके बाद यहाँ पे कितने लोग आते हैं, वो सारा एनालिसिस करते हैं। ठीक है। ये लेवल से बना था आपका, जैसा लेयर्स होता है वो है, या लेयर लेवल? लेवल सर आपके फ्लोर्स, फ्लोर्स हैं टेम्परेरी, यानी टेम्परेरी समझने के फ्लोर्स। लिए। ओके ठीक। ठीक है, यानी ये देखे ना, मैं आपको एलिवेशन में जाके बताता हूँ, ये हमारे फ्लोर्स लगे हैं, ठीक ये है। एक बिल्डिंग बनी है। ओके गॉट इट। ठीक है सर, गुड। अच्छा, मैं यहाँ पे इसको मुझे ये चाहिए बाकी नहीं चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, इस पे क्लिक कर। जी, आगे। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है जी? होप के किसी को कोई इश्यू नहीं है। ओके, कल ओके। हमने थोड़ा जी जी, विजिबिलिटी ग्राफिक्स का हमने पढ़ा था कल। ये हमारी विजिबिलिटी ग्राफिक्स है, ये हमने पढ़ा था। उसमें मैंने एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया था, वो कोई दोस्त बता सकता है कि जो विजिबिलिटी ग्राफिक्स है वो, मैं किसी से पूछता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से पूछता हूँ, जनाब हमारे अजीम भाई हैं, अजीम भाई थोड़ा एक्टिव हो जाइएगा जरा।
मुझे ये बताएं, जी सर। प्लेन व्यू, हाँ, विजिबिलिटी ग्राफिक्स जो है हमारी, वो हर प्लेन पे एक जैसी होती है? नहीं सर, हर व्यू की अपनी अपनी होती है। जी, बहुत अच्छा पॉइंट। यानी ये एक व्यू है 2 नंबर, ये 1 नंबर है, जी। ठीक है। मैं यहां पे एक दीवार लेता हूं, ये मैंने एक दीवार ली, ठीक है। इस दीवार का मैंने जो पैटर्न है वो चेंज किया, कौन पे कौन पे? ये मैंने कट पैटर्न जो है इसका चेंज किया। फर्ज करें मैं ये दीवार का रखता हूँ, साथ मैंने इसका कलर भी चेंज कर दिया। ये आ रहा है जी, ठीक है। कलर और ले लेते हैं ताकि थोड़ा सा नुमाया हो। ठीक है, ये एक है जिसके अंदर लग गया। अच्छा, यही जो दीवार है या यही जो चीज है, मैं लेवल 2 पे जाता हूँ तो मैं दीवार लगाता हूँ, ये देखो वही दीवार है, ठीक है। यही वो दीवार है, तो लेकिन इस दीवार पे वो चीज नहीं लगी। जी बिल्कुल नहीं। जब मैं इसकी विजिबिलिटी पे भी जाता हूँ, वॉल पे क्लिक करता हूँ, यहां तो कुछ भी नहीं है। क्योंकि वो फ्लोर आप तो ठीक है, कहने का मकसद ये है कि हर व्यूज की एक अपनी शनाख्त है, ठीक है, उसकी अपनी मर्जी है। हर व्यूज में आपने अपनी उसकी मर्जी के हिसाब से चलना है, ठीक है। ये कल एक मैंने पॉइंट बताया था, वो मैंने रिपीट कर दिया ताकि आपको जो है ना वो माइंड में रहे, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट चीज है। बाज का क्या होता है कि हम लोग जो है ना एक ही फ्लोर पे जो सारा काम करते रहते हैं, हम चाहते हैं कि नहीं जी वो हमने इसमें लगाया था वो आ क्यों नहीं रहा। वो इसलिए नहीं आ रहा होता कि इसकी अपनी विजिबिलिटी है, इसका अपना कानून है। जैसे जो कबाइल होते हैं, हर कबीले का अपना अपना कानून। कानून है, सरदार है, जो भी है वो उनकी अपनी मर्जी चलती है। अच्छा, यहाँ तक हो गया। अच्छा, मैंने वो आपको एक फाइल यूएसबी दी थी, जल्दी जरा सी। अच्छा, उधर रह गई। तो मैंने एक ग्रुप में जो है ना वो शेयर किया था जी, फैसिलिटी हाँ, लिंक पर। ये एक मैंने शेयर किया था, ये मैं आपको बताना है आज, इसको मैं सेव कर लेता हूँ। कहाँ पे सेव किया? डॉक्यूमेंट्स में। इसको ओपन करते हैं और ये डॉक्यूमेंट्स, ये बढ़िया फाइल, एक्सट्रैक्ट करते हैं। ये फाइल है जी, पहले इस फाइल को खोलते हैं। खोलेंगे, क्यों खोलेंगे? इसलिए खोलेंगे क्योंकि ये लोअर वर्जन में बनी है, तो ये अपडेट होके हमारी 26 में आएगी। कैसे आएगी थोड़ा सा आपको भी पता चल जाएगा। ओपन करेंगे तो सबसे पहले वो कह रहा है इसको आपने सेंट्रल मॉडल बनाना है, ये टेम्परेरी हमने करना है। सेंट्रल मॉडल फिलहाल इसको चलो सेंट्रल बना लो। अब ये देखें यहाँ पे एक पॉइंट है मॉडल अपग्रेड का, कि वो कह रहा है भाई ये जो फाइल थी ना वो 2021 में बनी थी, तो अब आपके पास जो चल रहा है ना वो 2026 है, तो हम आपकी ये पुरानी जो फाइल है ना उसको कन्वर्ट कर रहे हैं 2026 में। ये मैंने पहले दिन भी आपको बताया था, ये निचले लेवल से ऊपर आ ऊपर आ सकती है, सकते हैं, ऊपर लेकिन से नीचे नहीं जा 26 की फाइल 21 में नहीं खुलेगी, ठीक है। थोड़ा सा टाइम ले रहा है।
अच्छा यार, ऑनेस्टली आप लोग बताइएगा। हमारा आज तीसरा लेक्चर है। मीनवाइल ये कन्वर्ट हो जाती है। आपको मेरा ये जो टीचिंग मेथड है या जो मैं डिलीवर आपको कर रहा हूँ अपना कंटेंट, वो अगर आपको सही लग रहा है तो मुझे बताएं। अगर इसमें कोई चेंजिंग है तो तब भी बता दें। फर्दर फर्दर कोई बंदा अगर बताना चाहे तो प्लीज मुझे इससे ना हौसला मिलेगा, एक अप्रिसिएशन मिलेगी। हाँ नहीं शरीफ भाई, बहुत अच्छे तरीके से, बहुत एहसन तरीके से चल रहे हैं माशाल्लाह। कंटिन्यू फ्रॉम जी माय साइड। जी सही। जी जहीर भाई या दूसरे कोई भाई बताएं तो थोड़ा ये है कि चले, मैंने जैसे बोला अप्रिसिएशन मिलेगी। थोड़ा बता दें, मीनवाइल वो ये कन्वर्ट हो जाती है। जी सर, आपका मेथड बहुत ज़बरदस्त और यूनिक है। स्पेशली सर, जिस तरह आप वो एग्जांपल्स दे के ना, लाइफ पैटर्न को सामने रखकर, जैसे आप एक एग्जांपल दे देते हैं। अभी आपने व्यू समझाया तो बताया कि ये सारे कैद थे और आपने इनको अब रिहाई देनी है, तब आएंगे। तो जी सर जी इन चीज़ों से जो है ना, ये हमारे माइंड को ऐसे जाके टच करते हैं कि कभी वो ऐसी चीज़ सामने ना आ रही हो तो वो लाइफ के हिसाब से हमें समझ आ जाती है कि अच्छा ये एक एग्जांपल थी, और फौरन से वो कमांड जेहन जी में आ सही। जाती है। और कल जो आपने समझाया था, बहुत सारी कमांड्स ऐसी थी जो मुझे नहीं पता थी, जी लेकिन सही। आपके वो मेथड की वजह से मेरे माइंड में बिल्कुल वो क्लिक कर गई हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। बिल्कुल सही किया आप कह रहे हैं, बिल्कुल। चलें, ये आपकी मोहब्बत है। जिस तरह आप सीख रहे हैं, मैं खुद जो है अभी स्टूडेंट हूँ। मैं आपको सही बात बताऊं, क्योंकि बंदा सारी जिंदगी सीखता है। जो बंदा कहे ना मैं कामल हो गया हूं, तो वो फिर कामल ही हो जाता है। तो इंशाल्लाह आपसे भी कुछ सीखेंगे हम। अच्छा ठीक है, मैं इसको ओके करता हूँ जी। ये यार, ये टाइम खा गया हमारा 5 मिनट। इसको ऑलरेडी जो ना वो पहले से बना के रखना चाहिए था। चलो बहरहाल, ये देखें, ये एक प्लान बना है, कितना प्यारा प्लान बना है। ये आर्किटेक्चर का प्लान है। ठीक है। अब सबसे पहले मैं क्या करूंगा, लोअर वर्जन से अपर वर्जन में हम आए, तो सबसे पहले मैं ये करूंगा कि मैं इसको सेव करूंगा, ताकि मुझे कल को फिर इतना टाइम ना लगाना पड़े। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसको सेव एज प्रोजेक्ट, और यहाँ पे उसका नाम दे देते हैं हम। जो आर्किटेक्चर है ये 2026 की है। ठीक है। यही मैंने आपको असाइनमेंट देनी है। ठीक है, यही आपने करना है। तो जो चीज़ मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ वो ये है कि भाई देखें, अभी हम इस काबिल नहीं हुए कि जो चीज़ें फैमिलीज वगैरह ना हम बना लें। हम अगर किसी के घर जाते हैं ना, तो हम देखते हैं यार ਉਹਦਾ घर कितना सोहना बने है, वो कितना प्यारा घर बना है, चलो उसकी चीज़ें उठा के ले जाओ। मतलब अभी हम यही करेंगे, क्योंकि अभी हम स्टार्ट पे हैं। कॉपी पेस्ट करेंगे। और जो रिवर्ट सॉफ्टवेयर है ना, इसकी जो फैमिलीज है ना, किसी दूसरे मॉडल से चुरानी है ना। चुराना तो एक वर्ड, बैड वर्ड आ जाता है, नेगेटिव वर्ड है। मतलब कॉपी, टेक्निकली कह रहे हैं, कॉपी करनी है ना, तो उसका एक अपना तरीका है। उसका ये तरीका नहीं है जैसे हमने कैड में की, यहाँ से कॉपी तो जनाब पेस्ट करके कहीं पे भी रख दो, वो नहीं है। इसका ब्लॉक सिस्टम और है। उसका तरीका क्या है, उसका तरीका ये है कि फर्ज करें मुझे ये डोर है एक, या फर्ज करें ये एक दीवार है, ये वाली। ठीक है। दीवार जो है ना, ये फैमिली, सिस्टम फैमिली है, ये नहीं आएगी। डोर जो है ये आउटर फैमिली है।
ये कैसे पता चलेगा? ये हमें कैसे पता चलेगा? बड़ा अच्छा सर जी ने क्वेश्चन किया। देखें, आपने क्लिक किया इस पे। मैंने जैसे पहले बोला, जब भी आप किसी चीज को क्लिक करेंगे तो वहां पे लोग एक्टिव हो जाएंगे, नई चीज एक्टिव हो जाएगी, भाई खबरदार कुछ होने वाला है। ठीक है। अब देखें, मैंने डोर को किया तो क्या खबरदार हुआ? कुछ एडिट फैमिली, कुछ पिक न्यू होस्ट, इस तरह की चीजें आई। जब मैंने इसको पकड़ा तो खबरदार में जो है ना, वो एडिट फैमिली का नाम नहीं नजर आ रहा। ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि जो फैमिली एडिटेबल होगी वो बाहर से आई है, बाहर से इम्पोर्ट, वो इंपोर्टेड हुई है। उसको आप एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। एक्सपोर्ट कैसे करेंगे, अब ये क्वेश्चन दोबारा देखिए। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जो चीज एडिटेबल होगी, एडिट फैमिली होगी, वो चीज बाहर से आई है, वो इंपोर्टेड फैमिली है, वो लंदन से आई है, वो हमारे अपने इलाके की नहीं है। ठीक है। तो उसको कॉपी कैसे करेंगे? उसको कॉपी करने का तरीका ये है, आपने एडिट फैमिली पे क्लिक करना है। ठीक है। ये एक डोर है, उसका एलिवेशन है सारा, ये बकायदा बना हुआ है कि उन्होंने फैमिली बनाई है किसी बंदे ने। ठीक है। ये बड़ा जबरदस्त डोर बना। तो हमको ये फैमिली चाहिए। हम क्या करेंगे, हमने सिंपल एडिट पे क्लिक किया और फाइल में जाके इसको सेव करेंगे। सेव नहीं करेंगे, सेव एज करो। सेव एज पे क्लिक क्लिक किया और ये क्या लिखा है? फैमिली। अगर हम सेव पे क्लिक करते तो जहां पे ऑलरेडी ये पड़ी है वहां पे सेव वहीं पे सेव हो जाती। सेव एज इसलिए करेंगे भाई, हमें एक्स्ट्रा चाहिए, हम इसको उठा के लेके जाएंगे। अच्छा, फैमिली पे क्लिक किया। अब आप यहां पे एक फोल्डर बना लें फैमिलीज का। अच्छा, जो ISO 19650, ये जो है ना, ये ISO एक स्टैंडर्ड है। मैं रिपीट करता हूं, ISO 19650 ये बिम का एक स्टैंडर्ड है। ठीक है। ये मैंने आपको कल भी बोला था, आपने बेप को पढ़ना है। बेप को किसी ने नहीं पढ़ा होगा मेरे ख्याल में। मैं लिंक उसका दोबारा भेज दूंगा, आपने उसको पढ़ना है। तो उसमें नेमिंग एक पोर्शन होता है, नेमिंग। ठीक है। नेम आपने हमेशा वही देना है जो आपको वेब के अंदर दिया गया होगा, फोल्डर्स का, फाइल्स का, उसके प्रोजेक्ट के हिसाब से। फर्ज करें ये इसकी नेमिंग में रखता हूँ, ये फैमिली है, तो मैं इसको FM के नाम से लिखता हूँ। ये किसकी फैमिली है? डोर की। तो इसको मैं लिखा हूँ जी DR डोर। फिर मैं क्या लिखता हूँ? ये फलां प्रोजेक्ट की, या प्रोजेक्ट का कोड जी। ये कहाँ पे प्रोजेक्ट है जनाब? जो KSA में है। ठीक है। ये एक फैमिली का नाम आपने फोल्डर का रखना है, इसको बोलते हैं नेमिंग। ये स्टैंडर्ड के हिसाब से आपने चलना है, क्योंकि ये वो चीजें हैं जो हम मार्केट में बैठ के करते हैं। एक सादा सा नाम नहीं रख देना कि डोर की फैमिली। ठीक है, फलां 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 नहीं, प्रॉपर एक प्रोफेशनल नाम इसका रखना। ये चीज आपको कहां से मिलेगी? ये बेप, BEP, बिम एग्जीक्यूशन प्लान। ठीक है। इसको मैं खोलता हूं और यहां पे ये देखें, ऑलरेडी उस बंदे ने बनाया है ये। जी। ठीक है। उसका नाम बड़े अच्छे तरीके से लिखा है। ठीक है। तो इसको हम कर देते हैं सेव। अच्छा, हमने सेव तो कर दिया, ये इस प्लान में आके हमने सेव कर दिया। तो अब इसको लाना कैसे है? इंपोर्ट कैसे करना है? किसमें? इसमें नहीं, नए प्रोजेक्ट में। मैं एक नया प्रोजेक्ट लेता हूं। यार हमारे पास आज थोड़ा सा लंबा होगा सेशन, 10-15 मिनट और पढ़ाऊंगा, क्योंकि मैंने आपको ये डिज़ाइन करना बताना है। और नेक्स्ट जो वीक है मैं आपको ये असाइनमेंट भी दूंगा, तो इसलिए थोड़ा सा हमें जल्दी करना पड़ेगा। बल्कि आप अभी इंपोर्ट को रहने दें, ये टाइम लगेगा। सिर्फ इसी पे अभी जो है ना इत्फाक करें। आपने क्या करना है, इसको खोलना है, इसी प्रोजेक्ट को जो मैंने ऑलरेडी उसमें शेयर कर दिया है। ठीक है। ओके। तो आपने क्या करना है कि CS मैंने आपको बता दिया, क्रिएट सिमिलर। जी जी आपने क्या करना है कि ये दीवार है, जी
आपने इसको पमैश कर लेनी है कितनी दीवार है। अब पमैश कैसे करनी है, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। आपने एक शॉर्टकट है DI, या DI प्रेस कर लेना है। तो यहां पे क्लिक करके, यहां पे क्लिक करके आप उसकी डिमेंशन आ जाएगी। ठीक है, DI अगर आपको नहीं चल रही तो ये ऑप्शन है, ये क्विक बार में जाएंगे ना, एक बयन में ये लिखा है, ठीक है, अलाइन डायमेंशन। यहां पे भी है, यहां पे भी है, ये DI भी है। DI आपने प्रेस की, इसमें एक बड़ा ट्रिक है, वो मैं आपको बताता हूं। कि मैं यहां पे जा रहा हूं, तो ये जहां से मैंने देनी है ना लाइन, तो मैं टैब प्रेस करता हूं तो देखिए ऑटोमेटिकली चेंज करेगा। ठीक है, इसमें नहीं आ रहा तो ये देखें, फेस उसका जो है ना, फेस ऑटोमेटिकली मैं टैब प्रेस कर रहा हूं। अगर मैंने सेंटर से लेना है तो यहां से ही आ जाएगी। ठीक है, मैं सिंपल यहाँ पे यहाँ क्लिक करता हूँ। ये इंटरनल इसका, सॉरी, इंटरनल इसका ये है। अच्छा, अब ये क्या है, कितने, ये फीट है, ये मीटर है, ये सेंटीमीटर है, ये क्या है, हमें कोई पता नहीं है। ठीक है, हमें कैसे पता चलेगा। हम इस पे क्लिक करेंगे, एडिट टाइप में जाएंगे। एडिट टाइप में जाने के बाद यहाँ पे यूनिट फॉर्मेट लिखा है, इस पे क्लिक करेंगे। और यहाँ पे लिखा है यूनिट की सिंबल बताओ भाई, जो भी आप ले रहे हो। है। मैं इसको ओके करता हूँ, अप्लाई करता हूँ, ओके करता हूँ, वो आ जाएगा। ठीक है। अच्छा, एक और चीज है, वो कहते हैं जी भाई हमारे पास जो मिस्त्री है ना, वो कह रहा है मुझे भी दो, मुझे साथ इसका और यूनिट भी दे दो, फीट दे दो, मुझे मीटर दे दो, मुझे कुछ भी दे दो। तो वो चीज भी हम दे सकते हैं। ठीक है, कैसे देंगे, उसी तरह इसको पकड़ेंगे, एडिट टाइप में जाएंगे, और जनाब नीचे आएंगे, और ये लिखा है अल्टरनेटिव यूनिट। पहला है प्राइमरी यूनिट, प्राइमरी तो आपने दे दिया। अब किसकी बारी है, अल्टरनेटिव की। अभी वो कह रहा है आपने कुछ भी नहीं सिलेक्ट किया, इस पे क्लिक करो। और हम कह रहे हैं चलो नीचे तुम दे दो, क्या देना है, यूनिट कौन सा देना है, यहां से सिलेक्ट करो। फीट में देना है, ठीक है, फीट का सिंबल देना है, हाँ जी भाई दे दो। ओके, फीट, ओके। तो यहां से इसके जो पर्सियन पॉइंट है, वो भी अब अगर आपने देने हैं तो ठीक है, नहीं देने तो नो इशू। पर्सियन पॉइंट दे दोगे, इतने फीट इतने इंच। ओके, ठीक है, इसको ओके करो, अप्लाई करो, ओके करो, तो वो उसी को नीचे भी कन्वर्ट कर देगा। ठीक है। अब आपने करना क्या है, आपने ये करना है जी कि मुझे ये एरिया इतना चाहिए। आपने इसको पकड़ना है, दीवार को, क्रिएट सिमिलर पे जाना है, और इसके साथ ही ये हम साया बन जाना है इसको। ठीक है, जितना जितना एरिया है उतना उतना आपने इसको लगा देना है जनाब, ये इतना एरिया है। तो इस हिसाब से यहाँ पे क्लिक करेंगे, तो ये कितना था, 10,000। 10,000। 10,300, यहाँ पे लिख दो। ठीक है, ठीक है। लेकिन ये चीज ध्यान में रखनी है, ये इंटरनल था, ये कहाँ से दे रहा है, बाई बाहर से सेंटर, सेंटर का दे रहा है। सेंटर। हमें इंटरनल का चाहिए। ठीक है, इंटरनल का, इंटरनल के लिए हम क्या करेंगे, ये फिर हो गया, नहीं, इंटरनल के लिए हम ये क्या करेंगे कि एक लाइन लेंगे, सपोज वाली लाइन, जो मैट्रिक में मैंने पहले भी बताया, फर्ज करें, फर्ज करें लेंगे अगर हम, उसको हम बोलेंगे DL, डिटेल लाइन। डिटेल। ये डिटेल लाइन ली, लेने के बाद इस पे क्लिक करेंगे, ये लिखा है ऑफसेट, ये उल्टा यू बना है। ठीक है, इस पे क्लिक करेंगे, कितना था वो, 10,300। 10,300 लेने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे, वो आ गया हमारे पास। तो फिर क्या करेंगे, इस दीवार को इसके साथ अटैच करना है। आप इसको मैन्युअली भी कर सकते हैं ऐसे, लेकिन ये सही नहीं है तरीका। इसका जो सही तरीका है ना, वो ये है कि इसको थोड़ा सा नीचे करो। इसका जो सही तरीका है ना, वो ये है, आपने इसको अलाइन करना है, यू के साथ ही एक अलाइन लिखा है। ओके।
ये मैं कुछ कुछ ज्यादा हो रहा है आपके लिए, लेकिन अगला वीक आपके पास फ्री है। वीडियो को बार बार देख लेंगे, जहां से ना समझ आए कभी भी मुझे पूछ लो। तो ये लाइन पे क्लिक करेंगे, और जहां पे आपको चाहिए उस पे क्लिक करेंगे, क्या चाहिए, ये चाहिए, वो आ जाएगा। यानी कौन सा इंसर्ट चाहिए, आउटसर्ट चाहिए, मिडिल चाहिए, वहां पे हाँ, क्लिक कर देंगे। क्लिक करते हैं। ठीक है, इसको अभी मैं मजीद आपको एडिट टूल नहीं बताऊंगा। डिलीट डिलीट भी तो करनी है उसी नसी। ठीक है। जैसे अभी ये वाली वॉल मैंने इसको इसके बिल्कुल बराबर करना है, तो वैसे हाँ ही एक्सपोज लाइन लगा के तो उसको उधर जी से click करके। बिल्कुल, ये रेफरेंस लाइन लगानी है, डीएल। जी। ठीक है, यहाँ पे जाके अब ये कितना है, ये है 55660। 5660। ठीक है, क्या करेंगे, यू पे जाएंगे, पे जाएंगे, फर्स्ट पे आएंगे ऑफसेट, ऑफसेट। यहाँ पे फासला देंगे जितना आपको रिक्वायर है। कितना था जी, 5660। 5660। यहाँ पे क्लिक करेंगे, ऊपर जाना है कि नीचे जाना है, बिल्कुल ऊपर ऊपर जाना, जाना ऊपर है, तो जाना। ऊपर आएंगे, आगे। हाँ बिल्कुल। ठीक है, इसको पकड़ा, थोड़ा सा आगे ले लेंगे, और उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद हम बोलाएंगे तो वॉल इसको लेंगे। पकड़ेंगे, सी एस करेंगे, और यहां पे क्या करेंगे, फिनिश फेस, ये उल्टा, यहां पे जाएंगे और इंटीरियर का करके चेक करते हैं। ये मैंने आपको कल चीजें बताई थी ये वाली। जी बिल्कुल। ठीक है, जी। होपफुली ये इतना बन गया। जी। अब हमने दरवाजा लगाना है, यही। बिल्कुल। क्या करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे, सी एस करेंगे, क्रिएट सिमिलर, और यहाँ पे आके क्लिक कर और देंगे। जो हमने सेव किया था दरवाजा तो उसको छोड़ दें अभी, वो कंफ्यूज हो जाएंगे अभी आप। ये मैंने आपको असाइनमेंट देनी है अभी। ओके। ये लग गया दरवाजा, ये सेम उसी तरह। उसी तरह हम करेंगे सी एस पे। अच्छा, एक चीज इसमें है एडिशनल, मैं आपको बताता हूँ, अंदर करना है या बाहर करना है। आप ऐसे भी कर सकते हैं, तो आप स्पेस बार प्रेस करेंगे तो वो इसकी साइड चेंज करेगा। आपने खोलना किधर है वो आपको जो है ना बताएगा कि भाई आप इसको दरवाजे को फ्लिप कर फ्लिप कैसे सकते कर हैं। सकते, अगर मैं इधर ही मुझे सिंगल डोर लिया, अगर इसको मैं डबल कर सकता हूँ। डबल फैम, उसकी टाइप चेंज उसकी कर। टाइप चेंज कर। ठीक है, ये इसी तरह आपने अब इसकी विंडोज लगानी है। जैसे मुझे फैमिली दूसरी उठा के डबल फैमिली हाँ, लेके आनी पड़े। कहने का मकसद ये है कि ये पोर्शन आपने सारा बनाना है, खुद से। डिमेंशन लेके कितना कितना है, ये फासला कितना है, सिर्फ आपका काम है इसको ड्रॉ करना है। इससे आगे अभी मैं आपको नहीं बता रहा, क्योंकि आप कंफ्यूज हो जाएंगे थोड़े। मैंने ये एडिशनल टूल आपको ये बताए हैं, एक ऑफसेट है और एक अलाइन। अलाइन। अलाइन क्या करता है, किसी चीज को किसी चीज के बराबर कर बराबर देता कर। है, ऑफसेट जो है वो ऑफसेट आपकी कर। फर्जी लाइन। अलाइन को मैं आपको दोबारा समझा देता हूँ। फर्ज करें ये मैं लेता हूँ, क्रिएट सिमिलर, और यहां पे मैं लगाता हूँ। ठीक है, और ये एक लाइन में यहां पे लगा, मैं चाह रहा हूँ यार ये जो है ना इसके पास आ जाए। फिर। सिंपल, हम क्या करेंगे, लाइन यहां से यहां। ओके। तो लेकिन पास आ गया लाइन हाँ, से, लेकिन बराबर एकदम आना है। बराबर एक दिन करने के लिए फिर आपको थोड़ी सी हिम्मत करनी पड़ेगी। ये लिखा है ट्रिम एक्सटेंड, ओके। इस पे क्लिक करेंगे, ये और ये। ओके। ठीक है सर जी, ज्यादा तो नहीं हो गया। नहीं नहीं ठीक। ठीक है जी, किसी को कोई क्वेश्चन है, लाइव 4 मिनट रह गए हैं, कोई पूछ सकता है जी। जीत भाई, फाक भाई, वैस भाई, अजीम भाई, दानिश भाई, फात भाई। हाँ नईम, नहीं यार नहीं, तुम बोलते ही अल्हम्दुलिल्लाह नहीं यार, तुम नईम सोए हो कहीं पे। सर। और आप इंशाल्लाह कोशिश करेंगे तो वो चीज़ क्लियर हो जाएगी। हाँ, आपको प्रॉब्लम्स कब क्रिएट कुछ नहीं होंगी, है। देखें, देखने से तो आपको लग रहा है बिल्कुल अच्छा है जनाब, ताड़ियां मार रहे हैं आप, लेकिन असल चीज जी आएगी जब आप करेंगे, इसको प्रैक्टिस करेंगे। और जिस बिल्कुल बंदे बिल्कुल, ने प्रैक्टिस प्रैक्टिस ना ना करेंगे की, बिल्कुल। वो अगले सेशन में खुद ही ना आए। ठीक है, सही है। हाँ, प्रैक्टिस सर मेक मैन ड्रा परफेक्ट। कर रहे हैं, पोर्शन ड्रा करना प्रैक्टिस है। बहुत जरूरी है। जी,
ठीक है, ये फाइल मैंने ऑलरेडी शेयर कर दी है जी उसमें, ग्रुप में। तो आप ये फाइल ले लीजिएगा, और इस पे इसी के साथ इसके हमसाये में सेम एज इट इज ये चीज बनानी है। आप आपको थोड़ा सा दिखा देते हैं आपके शौक के लिए कि ये बनी कैसी है। इसको सिलेक्ट करें, और ये बॉक्स होता है 3D। जी जी। सेलेक्ट करने के बाद बॉक्स पे क्लिक करें, और यहाँ पे आके 3D दें, तो ये देखें क्या चीज बन गई। ठीक है। अभी क्योंकि मैं ब्लॉगिंग कर रहा हूँ तो नहीं हो रही है। हाँ, वो मोड़ ये भी रहने दें।